सदैव हुए मेहरबान। बगड़ी में गुरुवार सुबह 5 से झमाझम बारिश का दौर शुरू हुआ। गांव के मुख्य मार्गों व खेतों में पानी ही पानी हो गया। बस स्टैंड पर पानी तेज गति से बहने लगा। बारिश होने से गर्मी से लोगों को राहत मिली। बारिश आने से किसानों में खुशी की लहर छा गई।